I hope you all are doing well. So let's begin with chapter number 7 of English, and the name of the chapter is The World. So basically, this is a poem in which the things have been described about our world. So let's read and find out that what amazing things have been described in this poem. So, great, wide, beautiful, wonderful world with the wonderful water around you curl. So, they are saying कि हमारा जो वर्ल्ड है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा वंडरफुल है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें देखकर हम लोग शॉक्ड हो जाते हैं कि हाउ दीज थिंग्स कैन एग्जिस्ट, राइट? और ये कह रहे हैं कि हमारा जो वर्ल्ड है इट इज़ सराउंडेड with wonderful water from all sides, from most of the sides, and the wonderful grass upon your breast. World, you are beautifully dressed. कि बहुत सारी ऐसी ग्रास है जो हमारे अर्थ को और ज़्यादा सुंदर बनाती है, सुंदर दिखाती है, राइट? वर्ल्ड, यू आर ब्यूटिफुली ड्रेस्ड. और ये हमारे वर्ल्ड के लिए एक बहुत अच्छा ब्लेसिंग है, राइट? द वंडरफुल एयर इज ओवर मी एंड द वंडरफुल विंड इज शेकिंग द ट्री. कि ये जो एयर है ये हम सबको जीवित रखती है, राइट? दिस वंडरफुल एयर keeps all of us alive, right? And the wonderful wind is shaking the tree. Only not us, only not the human beings, also the trees, the animals, or the insects, whatever biotic things are present on the earth, they all need air for breathing. After that, it walks on the water and whirls the mills and talks to itself on the top of the hills. कि जो विंड है वो पानी से बात करते हुए whirls the mills, यानी कि वो मिल्स को भी अपने हवा से, अपनी पावर से हिला सकती है. एंड टॉक्स टू इटसेल्फ ऑन द टॉप ऑफ द हिल्स. और टॉप ऑफ द हिल्स पर जाकर हवा हमसे बात भी कर सकती है, वो वहां पर इतनी ज्यादा तेज हो जाती है. यू फ्रेंडली अर्थ, हाउ फार डू यू गो विद द वीट फील्ड्स दैट नॉन एंड द रिवर्स दैट फ्लो. कि हमारी जो फ्रेंड है अर्थ वो कितनी दूर जा सकती है विद वीट फील्ड्स एंड दैट नॉट एंड देयर रिवर्स दैट फ्लो. कि उस पर वीट फील्ड्स भी हैं, रिवर्स भी हैं, कितनी सारी रिवर्स हैं जो फ्लो होती हैं, राइट? आफ्टर दैट विद सिटीज एंड गार्डन्स एंड क्लिफ्स एंड आइल्स एंड पीपल अपॉन यू फॉर थाउजेंड ऑफ माइल्स. के बहुत सारी सिटीज हैं, गार्डन्स हैं, क्लिफ्स हैं, आइल्स हैं, और उसी के साथ साथ बहुत सारे लोग भी हैं जो आपके ऊपर इतना ट्रैवल करते हैं. यू आर सो ग्रेट एंड आई एम सो स्मॉल, अ स्मॉल चाइल्ड. वो बच्चा जो है वो कह रहा है कि आप मेरे सामने बहुत ज्यादा बड़ी हो और मैं आपके सामने बिल्कुल एक छोटा सा बच्चा हूँ. I tremble to think of you, world at all, and yet when I say my prayers today, a whisper inside my seem to say. कि आज भी मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ, मैं वर्ल्ड के बारे में सोच रहा हूँ, और इतनी सारी प्रेयर्स जो ये मैं आज कर रहा हूँ, राइट? A whisper inside me seemed to say, you are more than the earth, though you are such a dot. You can love and think, and the earth can not. पर आज भी जब मैं इतनी सारी प्रेयर्स आपको लेके कर रहा हूँ तो फिर भी मेरे मन में एक डाउट जो है वो आ रहा है. मेरे कान में एक धीरे धीमी सी आवाज ऐसे चल रही है कि जो अर्थ है वो हमसे बहुत ज्यादा बड़ी है और हम अर्थ के सामने बिल्कुल एक डॉट की तरह है. पर हम अर्थ को प्यार कर सकते हैं, उसे महसूस कर सकते हैं और हम लोग सोच भी सकते हैं, बट अर्थ जो है वो ये सारे काम नहीं कर सकती है, राइट? So this was the poem which was composed by William Brighty Rand. I hope you all enjoyed it and you all love the facts about the poem. So thank you so much and have a great day ahead.